करना होता है, खांसी एकदम ठीक करवाओ। राम राम चा भाई तूने एकदम खत्म करवा दे यार मोहित से। A few moments later. सारा कल तक तो ठीक ठाक भाग रहा था ये, आज क्या पड़ गया इसके अलग में। मोहित इसकी बहन का टप्पा में देखो से दोस्त, आज क्या दुआ करने इसके अलग में। मेरी क्या गलती है? मैं भाई तेरी गलती है, तुझे ढंग की दवाई दवानी थी से। दवाई? हाँ दवाई तो मैंने दवाई भी नहीं है। मैं फिर क्या दुआ दी इसके गले में। मैंने तो सारी फेविकोल गिरवा दी इसके गले में। तो इस हिसाब तो भाई अगर इसका दस्त लगे हुए थे फिर क्या करता तू? करता क्या, सारा दिन पिछवाड़े में वेल्डिंग करवा देता।